हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ये हमारी एक और वीडियो है लीकी मोली सेराटेक के ऊपर। ये हमारा पिछली वाली वीडियो का पार्ट 2 है। पिछली वाली वीडियो के अंदर हमने इसके ऊपर रिव्यू दिया था कि हम इसको किस तरह की कौन सी गाड़ियों के अंदर यूज़ कर सकते हैं, क्या इसकी स्पेसिफ़िकेशंस हैं, क्या इसके बेनिफिट्स हैं और कौन-कौन सी गाड़ियों में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह से हमने इसको अपने इंजन ऑयल के अंदर ऐड करना है। वो सारी डिटेल हमने इस वीडियो के पिछले पार्ट के अंदर, पार्ट नंबर 1 के अंदर हमने शेयर की थी। उस वीडियो का लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ। अगर किसी से वो मिस हो गया है तो आप वहाँ से जाके उसका रिव्यू ले सकते हैं। उसकी डिटेल्ड व्यू है। इसके अंदर हमने ये बताया था कि हम कौन-कौन सी गाड़ियों में यूज़ कर सकते हैं पाकिस्तान एनवायरनमेंट के हवाले से। इस वीडियो के अंदर मैंने आपसे, जैसा कि पिछली वीडियो में बात की थी, कि हम सेकंड वीडियो के अंदर इसका टेस्ट करेंगे कि ये हमारे इंजन पे कितना असर डाल रहा है, किस तरह का है। तो अभी मुझे इसको बाकी ऑयल इसी में नाप लेना, 300 ml। यही वाला ना, इसी में डाल दो डायरेक्ट। ठीक है बस। इसका डब्बा ले आना यार अंदर से। लेकिन मुझे सेराटेक को ये लेकिन मुझे सेराटेक को डाले हुए जो है तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर हो गए हैं, 7 किलोमीटर। और अब हम इसका जो टेस्ट करने का तरीक़ाकार है कि इसकी इंजन की आवाज़ के ऊपर असर पड़ा है कि नहीं पड़ा। एक तो प्रोसीजर ये है कि आप तकरीबन 500 किलोमीटर्स ड्राइव करने के बाद जो है वो गाड़ी का इंजन खुद बताएगा कि ये कितना स्मूथ हो गया है और इसमें क्या रिज़ल्ट आया है। एक तो ये प्रोसीजर है जो मैं आगे जाके आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन फ़िलहाल तो मैं इसके ऊपर एक साउंड मीटर लगाऊँगा, ठीक है? उससे हम लोग इसको ऑब्ज़र्व करेंगे कि डालने के वक़्त जो है वो इंजन की साउंड कितनी थी और आफ्टर 150 किलोमीटर्स ड्राइव करने के बाद जो है वो इंजन की साउंड कितनी होगी। इसके फिर मैं एक और थर्ड पार्ट बनाऊँगा जिसके अंदर आप देख सकेंगे कि आफ्टर 150 किलोमीटर्स जो है वो उसकी इंजन की साउंड कितनी होगी। तो ये देखें आप, जो है इंजन मेरा इस वक्त स्टार्ट है। आप ये देख सकते हैं कि इंजन मेरा इस वक्त स्टार्ट है और मैं गाड़ी के केबिन में मौजूद हूँ और तमाम शीशे गाड़ी के बंद हैं। स्टीयरिंग के ऊपर रखने पे आप जो है वो इंजन का साउंड महसूस कर सकते हैं कि कितना टीवी है। ये तकरीबन में एवरेज हो रही है 49 49.5 49.4 इतनी एवरेज है। देख सकते हैं आप, वेरी कर रही है क्योंकि वाइब्रेशन भी हल्का फुल्का जर्क तो होता है गाड़ी के। चलें इसको थोड़ा सा उठा के भी हम चेक करते हैं। अभी देख सकते हैं उठाने के बाद इसकी साउंड कितनी हो गई है। इसका एवरेज जो है वो फॉल हो रहा है, 49.2 तक आ गया है। इस तरह से अगर आप कोई गाड़ी परचेज़ करते हैं तो इस तरह से अब लोग मैकेनिक जो होते हैं वो तो इंजन की साउंड से पहचान लेते हैं। अगर आम बंदा कोई गाड़ी भी परचेज़ करता है तो ये साउंड मीटर इंजन के ऊपर रखकर उससे अंदाज़ा करे कि अपना कितना इंजन का साउंड है। हम इसको दोबारा एक दफ़ा रिफ़्रेश कर देते हैं।
आप देख सकते हैं जो एवरेज जा रहा है इसका 38, 37, 39। ये मैं बोल रहा हूँ तो आवाज़ थोड़ी सी वेरी करिए, मैं थोड़ा खामोश हो जाता हूँ। $41.2। 41 पॉइंट, इसको मैं यहीं स्टॉप कर लिया। इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और इसको दोबारा ले लेते हैं। 41.2 हमने लिया है, इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लूँगा। नेक्स्ट वीडियो जब हम 150 किलोमीटर इसको ड्राइव कर लेंगे, उसके बाद हम लोग शेयर करेंगे इंजन की आवाज़ कितनी है। ये तो हमने केबिन का हो गया। अब चलते हैं इंजन कंपार्टमेंट में, इसका बोनट खोलते हैं और वहाँ से हम देखते हैं कि इसकी साउंड कितनी है इंजन के ऊपर। अभी आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर मैंने साउंड मीटर रख दिया है, इंजन स्टार्ट है, तो देख सकते हैं। और जो साउंड हमारी जो आ रही है वो आ रही है, एवरेज जो जा रहा है वो आप देख सकते हैं 60.8, 63.9। थोड़ा सा रोड पर ट्रैफिक भी गुजर रहा है, मैं भी बोल रहा हूँ, मैं थोड़ी देर के लोग क्वाइट हो जाता, खामोश हो जाता हूँ। इसको हम दोबारा रीसेट कर दें क्योंकि मैं बोल रहा था ताकि एवरेज हमारी सेट हो सके। अप्रॉक्सीमेटली 60 तक जो है वो 60 dB तक हमारी साउंड है, क्योंकि कॉन्स्टेंटली हमें ट्रैफिक भी गुजर रही है और थोड़ी बहुत हवा की आवाज़ भी है। इंजन बहुत है, हवा की आवाज़ भी, इंजन की आवाज़ है। तो ये तो था हमारा 5 से 10 किलोमीटर, 5 से 10 किलोमीटर चली हुई गाड़ी का हमने सरेटक डाला है, ये उसका साउंड है। ये तो था 5 से 10 किलोमीटर चला हुआ इंजन, इसके ऊपर हमने सरेटक डाला था, तो आपने साउंड देखा कि हमारे 60 तक जा रहा था। इसके मैं स्क्रीनशॉट भी लगा दूँगा। और नेक्स्ट वीडियो में जो हम इसको 150 प्लस जो है इसको रन कर लेंगे, 150 प्लस किलोमीटर इसको रन करेंगे, उसके बाद हम इसके साउंड की डिटेल चेक करेंगे कि इंजन के साउंड पे कितना असर पड़ा। जैसे गाड़ी इतनी पुरानी तो नहीं है, इसके इंजन में इतना साउंड नहीं है, लेकिन ये फिर भी देखते हैं कि क्या इसके इंजन के ऊपर असर पड़ता है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर। लाइक करें, सब्सक्राइब करें अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो। थैंक यू।